तो हेलो गाइस, वेलकम टू माय मिनी ब्लॉग दोस्तों। तो दिखाते हैं आपको आज का मौसम। ये 2 दिन पहले का मौसम है दोस्तों, क्योंकि मुझे ब्लॉग बनाने का मौका नहीं मिला था तो मैंने वीडियो बना कर रखी थी। तो मैंने कहा क्यों ना आपको दिखा दूं गोपेश्वर का मौसम और वहाँ पे हो रही जो झमाझम बारिश। तो दोस्तों यहाँ पे कंटिन्यू 2 दिन से बारिश हो रही थी, तो मैंने कहा थोड़ा सा आपके लिए वीडियो बना देता हूँ। और दूसरी सुबह दिखाते दोस्तों, दूसरी सुबह भी कंटिन्यू बारिश लगी थी। और मौसम देखो दोस्तों, पूरा पैक है और पूरी धुंध छाई हुई है पूरे गोपेश्वर में। तो कंटिन्यू बारिश चल रही थी दोस्तों। उसके बाद दिखाता हूँ मैं आपको देन उसके दूसरे दिन का मौसम। उस दिन थोड़ा मौसम सही हो गया था और जो बादल थे वो थोड़ा सा हट रहे थे। ये मैंने आपके लिए वीडियो बनाई थी अच्छी सी एक, मैंने कहा क्यों ना आपको दिखा दूँ यहाँ का मौसम और थोड़ा सा यहाँ का अच्छा सा नज़ारा। तो दोस्तों आज का ब्लॉग इतना ही था। तो आपको ब्लॉग पसंद आया तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें और कमेंट करें दोस्तों, और अपना प्यार बनाए रखें दोस्तों।